लकी को बच्चे के रोने की आवाज आती है और जब ये उस तरफ जाती है तो इसके सामने किलर जोकर आ जाता है, जिसके हाथों पर खून लगा हुआ था और वो एकदम शांत खड़ा था। तो लकी यहाँ से भागकर गाड़ी के पीछे छुप जाती है। फिर जब जोकर इसे ढूंढने के लिए यहाँ पर आता है और जब लकी नहीं मिलती तो ये यहाँ से चला जाता है। फिर वो यहाँ से निकलने लगती है, मगर तभी पीछे से जोकर इस पर हमला करने लगता है और इस पर कई बार हमला करता है। और तब जोकर इसका गला दबाने वाला था, मगर तभी लकी के हाथ एक नुकीली चीज लग जाती है, जिससे वो इस पर हमला करके यहाँ से भाग निकलती है। यहाँ का दरवाजा बंद था, इसलिए इधर ही छुप जाती है। तभी जोकर यहाँ पर आता है। तभी तारा कोई चीज फेंक कर इस जोकर का ध्यान भटका देती है और जोकर को दूसरी तरफ भेज देती है। तब तारा यहाँ से निकलकर ऊपर